डेरिफाइलिन डीएक्स सिरप एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसमें कॉम्बिनेशन है डेक्स्ट्रोमेथार्फिन 10 mg 5 ml में, क्लोरफेनरामाइन 2 mg 5 ml में होता है और इस सिरप को जेडस फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। आइए अब जान लेते हैं इस सिरप के उपयोग के बारे में। इस सिरप का उपयोग मुख्य रूप से सूखी खांसी और सर्दी के इलाज के लिए इसका यूज किया जाता है, जैसे कि बंद नाक, नाक बहना, गले में खराश, आंखों से पानी आना, छींक आना और गंभीर सूखी खांसी के इलाज के लिए इस सिरप का यूज किया जाता है।